ये हाई स्पीड कॉइल है, इसे बांधा जा चुका है और इसको हम धागे से बांध रहे हैं ताकि इसका वायर छटके नहीं। अब हम लोग यहाँ पे वार्निश कर रहे हैं पंखे का। और ये जो यूट्यूबर हैं बहुत बढ़िया हैं, इनका सब्सक्राइबर ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए और सब्सक्राइब करके और बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दीजिएगा। और ये हमारा वार्निश हो गया है, आप देख सकते हैं। कमाई का आगे से हाँ वो ना हो मेनो पे वाल बा छोटू है। और ये बिल्कुल ठीक है। अब कंडेंसर लगा के चेक किया जाएगा इसकी तरह। कौन एलईडी